हेलो फूडीज, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल फूडीज फूड पे। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, एकदम से खट्टी मीठी चटपटी अदरक और तुलसी की हर्बल गटागट बॉल्स। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती हैं और सर्दी जुकाम बुखार में गला ख़राब हो उसके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती हैं। तो एकदम से सॉफ्ट होती हैं, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं और बनाने में तो बहुत ही ज़्यादा आसान होती हैं। तो फ्रेंड्स, यही रेसिपी आज की अपनी इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी इन सर्दियों में आप ज़रूर बना के तैयार करिए। बच्चों के बहुत ज़्यादा पसंद आती हैं और सारी जो भी सीज़नल प्रॉब्लम्स होती हैं उनमें ये काफ़ी फ़ायदेमंद होती हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम इसी रेसिपी को बना के तैयार करेंगे। चलिए देर ना करते हुए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने 250 ग्राम के करीब यानी कि एक पाव अदरक ले ली है। इसे मैंने धो लिया है, छिलका उतार लिया है और छोटे-छोटे पीसेस में काट लिया है। इसे हम ग्राइंड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे ग्राइंडर जार में डाल लिया है और एक मुट्ठी के करीब मैंने लिए हैं तुलसी के पत्ते। इन्हें अच्छे से धो लिया है 2 से 3 बार पानी में और इसी के साथ मैंने डाल लिया है। अब इन्हें ग्राइंड करेंगे। तो इसे मैंने ग्राइंड कर लिया है। कई बार अदरक में फाइबर्स होते हैं, तो इसे आप किसी मोटी छलनी में छान लें या फिर ऐसी अदरक लें जिसमें फाइबर्स कम हो। तो फ्रेंड्स, अब इसे पकाएंगे हम। ये मैंने इसे कढ़ाई में डाल लिया है। इसमें नीचे कोई भी ऑयल वगैरह कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है, बस ऐसे ही खाली इसी को डाल के कढ़ाई में हम इसे पका लेंगे गैस के ऊपर रख के। तो गैस के ऊपर मैंने इसे रख दिया है। गैस को आपको एकदम से स्लो रखना है वरना ये नीचे से जल जाएगा, क्योंकि कोई भी घी वगैरह इसमें मैंने नहीं डाला है। तो घी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं होती, बस ऐसे ही इसे चला लेते हैं। जैसे ही इसका पानी सूख जाएगा वैसे ही हम आगे की प्रोसेस करेंगे। तो तब तक स्लो गैस पे ही आपको इस तरीके से लगातार चलाते रहना है और पका लेना है। तो ये ड्राई हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे जैगरी यानी कि गुड़। गुड़ भी हमें इतना ही लेना है जितना हमने अदरक ली थी, यानी कि 250 ग्राम। तो ये गुड़ को मैंने इसमें ग्राइंड कर लिया है। ये गीला था जार, इसलिए थोड़ा सा मेल्ट जैसा हो गया, लेकिन इसको मेल्ट ही करना है हमें। तो इसमें 250 ग्राम के करीब मैंने गुड़ यानी कि जैगरी डाल दी है। गैस को हमें स्लो पे ही रखना है या स्लो से थोड़ा सा ज़्यादा भी आप कर सकते हैं और लगातार चलाते हुए इन दोनों चीज़ों को हम पका लेंगे। ये गुड़ अभी मेल्ट हो जाएगा थोड़ी देर में ही। तो लगातार इसे चलाते रहना है ताकि ये नीचे से लगे ना, और गैस को तेज़ नहीं रखना है हमें। तो देखिए गुड़ हमारा मेल्ट हो चुका है। अब इसे हम थोड़ा सा पकाएंगे। पकने का इंडिकेशन ये है कि थोड़ा सा इसका कलर डार्क हो जाएगा और थोड़ा स्टिकी सा चिपचिपा सा ये हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये काफ़ी हद तक तैयार हो चुका है। थोड़ा सा हम इसे और पका लेंगे। इसमें इस तरीके से बुलबुले उठते हैं, तो बीच में से आप लगातार चलाते जाइए ताकि ये लगे ना। तो देखिए अब ये पक के एकदम से तैयार हो चुका है। इसमें एक अलग ही शाइन सी आ रही है और थोड़ा सा स्टिकी सा चिपचिपा सा ये हो चुका है और थोड़ा गाढ़ा भी हो चुका है, यानी कि ये तैयार है। अब इसमें हम कुछ मसाले डाल देंगे। थोड़ा सा मैंने डाला है भुना हुआ जीरा पाउडर, थोड़ा सा इलायची का पाउडर। आपके पास काली वाली इलायची है तो आप उसका पाउडर डालें, वो काफ़ी अच्छा होता है खांसी जुकाम के लिए। थोड़ा सा मैंने डाला है गरम मसाला और थोड़ा सा मैंने डाला है काला नमक। आप चाहें तो काली मिर्च का भी पाउडर इसमें डाल सकते हैं। ये 5 से 7 मैंने ले लिए लौंग यानी कि क्लोव्स। इन्हें मैं बिल्कुल बारीक साइज़ का पाउडर बना लूँगी, इन्हें कूट के और इसमें डाल देंगे। तो ये लौंग का पाउडर भी मैंने इसमें डाल दिया है। इन सारी चीज़ों को डालने से हमारी जो गोलियाँ हैं वो बहुत ही टेस्टी, एकदम से खट्टी मीठी चटपटी सी बन के तैयार होंगी। तो यहाँ पे आधा चम्मच मैंने डाला है हल्दी पाउडर। काफ़ी फ़ायदेमंद होता है ये सारी चीज़ों में। तो इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे अब गैस को ऑफ़ कर देंगे। तो फ्रेंड्स, ये सारे मसाले डालने के बाद आपको सिर्फ 1 मिनट और पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। और इसके बाद आप ये गैस को बंद कर देंगे। ये लगभग तैयार हो चुका है, तो गैस की फ्लेम को हम कर देंगे ऑफ़ और इसे ऐसे ही ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो गैस को अब मैं बंद कर दूँगी थोड़ी देर में ही।
तो फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी सी, बहुत ही खट्टी मीठी और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद ये हमारी इस तरीके से अदरक और तुलसी की गोलियां बन के तैयार होती हैं। तो देखिए ये गैस को तो मैंने बंद कर दिया, थोड़ी देर में ये ठंडा हो जाएगा। और अब मैंने डाल दिया इसमें थोड़ा सा दालचीनी पाउडर, ये भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। और फ्रेंड्स ये अब बिल्कुल ठंडा हो चुका है, तो 2 चम्मच मैं इसमें डाल दूँगी शहद और इसे अच्छे से हम शहद डाल के मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आप चाहें तो शहद डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लें और इसकी गोलियां बना के रख लें। आप इसमें कुछ ड्राई चीज़ें भी डाल सकते हैं ताकि ये थोड़ा सा ड्राई हो जाए, या आप इसे जमा के इस तरीके से टाइट हो जाएगा इसमें रखा रखा, तो उसके बाद इसकी गोलियां बना सकते हैं। मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा अमचूर पाउडर, क्योंकि बच्चे खाते नहीं हैं जो अदरक वगैरह डालते हैं, तो उनका टेस्ट इतना ज़्यादा बच्चों को पसंद नहीं आता, थोड़ी बच्चों को तीखी लगती है, तो उसके लिए मैंने डाल दिया है इसमें थोड़ा सा अमचूर पाउडर। इससे एकदम से खट्टी मीठी बन के तैयार होंगी और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगेंगी। तो फ्रेंड्स हाथों पे मैंने लगा लिया है घी और इसका बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा हम लेंगे मिक्सचर और इस तरीके से इसकी छोटी छोटी सी गोलियां बना के तैयार कर लेंगे। या आप चाहें तो पिसी हुई चीनी भी इस तरीके से लगा के हाथों पे, और इससे भी आप बना सकते हैं गोलियां। आपको जो तरीका पसंद हो वैसे आप करें। तो फ्रेंड्स इस तरीके से सारी हमने अदरक और तुलसी की गट्टागट बॉल्स बना के तैयार कर ली हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है, एकदम से खट्टी मीठी चटपटी और एकदम से सॉफ्ट होती हैं, देखिए। और फ्रेंड्स इनके ऊपर अब हम लगा देंगे पिसी हुई चीनी। इस तरीके से सारी गोलियां हम बना के तैयार कर लेंगे। और चीनी ले लें आप सिंपल, और उसे ग्राइंड कर लें थोड़ी सी चीनी लेके, और उसमें आप इन्हें कोट कर दें, तो ये आपस में चिपकेंगी नहीं और काफ़ी दिनों तक ये ताज़ा बनी रहेंगी। तो पिसी हुई चीनी में मैंने इन्हें कोट कर दिया है और इस तरीके से थोड़ा सा झाड़ के जो भी एक्स्ट्रा पाउडर है उसे निकाल के आप इन्हें रख लीजिए किसी प्लेट वगैरह में। और उसके बाद 1 से 2 घंटे आप इन्हें बाहर रखे रहने दीजिए ताकि थोड़ी सी और ड्राई हो जाएँ, और उसके बाद आप इन्हें किसी भी एयर टाइट जार में भर के रख दीजिए। 1 से 2 महीने ये आराम से चल जाती हैं। खांसी, जुकाम, बुखार, गला जो ख़राब होता है उसके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती हैं। तो सर्दियों में आप इन्हें ज़रूर बनाएँ, बच्चे इन्हें बहुत ही शौक से खाते हैं और सभी को ये बहुत ज़्यादा पसंद आती हैं। तो फूडीज़ अगर यहाँ पे आपको रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए, और ऐसी ही अलग-अलग तरीके की रेसिपीज़ हमेशा देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि मेरी आने वाली हर अगली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। ओके फूडीज़, इसी के साथ मैं वीडियो समाप्त करती हूँ। बाय।